नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट चुकलैन और आप देख रहे हैं ज्ञान पापी। आई होप एवरीवन इज डूइंग रियली वेल ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक सिचुएशन एंड होप एवरीवन्स लाइक फैमिली मेंबर्स आर वेल एंड हेल्दी ड्यूरिंग दिस टाइम। और आज का जो वीडियो है, ये वीडियो कुछ ट्यूटोरियल जैसा होगा। जैसे कि मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि अगर आपके पास पुराना लैपटॉप है, लगभग 2015 से पहले आप अगर लैपटॉप खरीदे थे और अभी अगर आपको काम के लिए लैपटॉप को अपग्रेड करना पड़ेगा, तो आप उस मतलब रैम के हिसाब से देखा जाए तो कैसे अपग्रेड करोगे? क्योंकि हार्ड डिस्क का अपग्रेड अगर करना है, तो आप कोई भी हार्ड डिस्क आप लगा सकते हैं, पुराना हार्ड डिस्क चेंज करके, चाहे वो नॉर्मल एचडीडी हो या फिर एसएसडी हो, कोई भी हार्ड डिस्क आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप रैम अपग्रेड करें तो रैम अपग्रेड करना इतना आसान नहीं है, आसान नहीं होता है पुराना लैपटॉप का। इसके लिए थोड़ा बहुत देखना पड़ता है और ऐसे कि हम लोग को थोड़ा डिपेंड करना पड़ता है कि दूसरे लोगों के ऊपर, मतलब जो दुकान है, दुकान में जाके आपको बताना पड़ेगा कि ये आपका लैपटॉप है। उस हिसाब से दुकानदार आपका वो मॉडल नंबर देखेगा, उसके हिसाब से मदरबोर्ड का जो मदरबोर्ड है उसका सीरीज देखेगा, चेक करेगा उसमें क्या रैम सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। ये सब देखने के बाद आपको रिकमेंड करेगा, उसके बावजूद मतलब आप अपग्रेड कर सकते हैं, उसके बाद आप उसको अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन मैं आज जो ट्रिक बताने वाला हूँ, कोई भी लैपटॉप हो जो 2016, 2015 से पहले आप खरीदे थे लैपटॉप और आपको अपग्रेड करना है उसका रैम, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो एंड तक देखना और मैं आशा रखता हूँ कि ज़रूर कुछ सीख कर जाएँगे। और ये जो वीडियो है, मैं आपको समझाऊँगा इस वीडियो में कि रैम ऑनलाइन कैसे बाय करते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम फर्दर, लेट्स गेट स्टार्टेड। ओके, सो बिफोर कि मैं आपको मेरा लैपटॉप स्क्रीन पे मैं ले जाऊँ, उसके पहले थोड़ा बहुत कुछ जानकारी देता हूँ। लैपटॉप का जो रैम होता है, स्पेशली DDR3, DDR4 के नीचे जितना रैम है DDR3 वाला, तो उसमें 2 तरीके का रैम आता है। एक है नॉर्मल वोल्टेज और एक है लो वोल्टेज। लो वोल्टेज मतलब उसका वोल्टेज रेटिंग होता है 1.35 वोल्ट और नॉर्मल जो होता है उसका वोल्टेज रेटिंग होता है 1.5 वोल्ट। आपको ये देखना पड़ता है कि आपका लैपटॉप कौन-सा वोल्टेज सपोर्ट करता है। इसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा और उस सॉफ्टवेयर का नाम है CPU-Z। और इस सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप सीधा जाके उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर फ्री है, कंप्लीटली फ्री है। और आप गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के बारे में, CPU-Z। और जो भी लिंक आपका पहला मिलेगा गूगल पे, उस पे जाके आपका जो कंसर्न्ड वही ऑपरेटिंग सिस्टम है लैपटॉप का, चाहे विंडोज़ 10 हो, विंडोज़ 8 हो, लिनक्स हो, मैक हो, जो भी है, उसके हिसाब से आप सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के बाद आपको देखना पड़ेगा कि आपका लैपटॉप का जो रैम, इंस्टॉल्ड रैम है, वो क्या है? उसमें मैं आपको आगे दिखाऊँगा कि कैसे उसको चेक करते हैं। वहाँ पे उस इंस्टॉल्ड रैम का वोल्टेज रेटिंग जो है, उसको देखना पड़ता है। वो अगर 1.5 वोल्ट का होता है, उसका मतलब आपका जो लैपटॉप का मदरबोर्ड है, वो मदरबोर्ड 1.5 वोल्ट तक, अप टू 1.5 वोल्ट रैम को सपोर्ट करता है। मतलब अगर आपका लैपटॉप का मदरबोर्ड का रेटिंग 1.5 वोल्ट का है रैम का, तो आप लोअर वोल्टेज जैसे कि 1.35 वोल्ट का रैम यूज़ कर सकते हैं, उसमें लगा सकते हैं लैपटॉप में अपग्रेड के लिए। लेकिन अगर आपका लैपटॉप का रैम 1.35 वोल्ट दिखाता है, जो प्रीवियसली इंस्टॉल्ड रैम है, जो कंपनी जब आप लैपटॉप खरीदे थे उस टाइम पे जो लैपटॉप के साथ रैम आया था, उस टाइम पे आपको देखना पड़ेगा कि उस रैम का रेटिंग क्या है, 1.5 और 1.35। If the rating is 1.35, then there is no other option but only to choose 1.35 वोल्ट और लो वोल्टेज रैम। स्पेशली जब आप ऑनलाइन पे खरीदेंगे, जैसे कि अमेज़न हो, फ्लिपकार्ट हो, कोई भी ऑनलाइन स्टोर पे आप जाएँगे, तो वहाँ पे आपको देखना मिलेगा कि नॉर्मल रैम होता है। जैसे कि मान लीजिए आपको 4 जीबी का DDR3 रैम लेना है, तो 2 ऑप्शन मिलेगा आपको। अब जब देखेंगे लिस्ट पे, तो वहाँ पे एक दिखेगा कि नॉर्मल सा जो रैम होता है वो एक है और दूसरा है DDR3L, 4 जीबी DDR3L ऐसे मेंशन होता है, या फिर DDR3 4 जीबी DDR3 लो वोल्टेज रैम, 100 डीएमएम रैम, ऐसा कुछ आपको दिखाएगा लिस्ट पे। तो ये जो है कौन सा वाला लेना है, इसके लिए आपको CPU-Z सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके वो देखना पड़ेगा कि आपका मदरबोर्ड का रेटिंग क्या है और जो प्रीवियसली इंस्टॉल जो रैम है, उसका रेटिंग क्या है। वो अगर 1.5 वोल्ट सपोर्ट करता है, तो उसमें आप 1.35 वोल्ट का रैम लगा सकते हैं विदाउट एनी इश्यू। और अगर उसमें 1.35 वोल्ट लिखा है, इंस्टॉल जो रैम है उसका, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको लो वोल्टेज वाला रैम ही लेना पड़ेगा। तो बिफोर यू बाय, यू मस्ट बी वेरी कॉशियस while purchasing that particular RAM, whether low voltage or normal voltage. While purchasing the low voltage RAM, you must be very, very careful that whether your motherboard support that 1.35 volt RAM. बट अगर इसमें 1.35 वोल्ट प्रीवियसली इंस्टॉल्ड है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि वहां पे आप 1.5 वोल्ट का रैम नहीं लगाएंगे,
क्योंकि इसमें थोड़ा प्रॉब्लम होता है कि उसका रेटिंग थोड़ा हाई है, जो आप इंस्टॉल करने वाले हैं 1.5 वोल्ट का, जहाँ पे जो इंस्टॉल ऑलरेडी है उसका रेटिंग 1.3 जो लोअर एंड पे है, तो शायद आपका लैपटॉप का जो मदरबोर्ड है वो डैमेज हो सकता है। तो मैं सीधा जाऊँगा लैपटॉप की स्क्रीन पर, आपको दिखाऊँगा कि कैसे आपको देखना है और उसी के हिसाब से आपको खरीदना पड़ेगा। और मैं आशा रखता हूँ इस वीडियो जब तक एंड होगा तब तक आप कुछ ज़रूर सीख कर जाएँगे। हाँ, तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया था कि आपको सीपीयू जेट का वेबसाइट में जाके या फिर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जो लिंक दिया हुआ है वहाँ से जाके आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से आपको सीपीयू जेट सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा और उसको इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद जैसे कि मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है डेस्कटॉप में, उसको ओपन करना होगा और ओपन करने के बाद वो कुछ ऐसा आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिखाएगा कि आपका ये प्रोसेसर कौन सा है, मदरबोर्ड का मॉडल नंबर क्या है, ग्राफिक्स कौन सा ग्राफिक्स कार्ड यूज है इसमें, लैपटॉप में मॉडल में सब कुछ उसमें दिया होगा। और ये जो है इसी इंफॉर्मेशन का हम लोग का जरूरत पड़ता है। तो ये जो जब अब इसको ओपन करेंगे सीपीयू जेड को, उसको ओपन करने के बाद पहले मेमोरी में जाएंगे। उस वहां पे दिखाएगा कि आपका इंस्टॉल्ड मेमोरी क्या है। हाल फिलहाल में मैंने अपग्रेड किया है रैम को, तो इसीलिए मेरा जो फुल कैपेसिटी है 8 GB का वही दिखा रहा है। अगर आपके पास ऑलरेडी प्री इंस्टॉल जो है सिर्फ वही रहता है रैम, तो उस हिसाब से प्री इंस्टॉल रैम जो रहता है सपोज 2 GB हो 4 GB हो वही दिखाएगा यहाँ पे। तो उसके साथ कोई इश्यूज नहीं है। और यहाँ पे चैनल नंबर दिख जाएगा आपको कि चैनल डुअल चैनल है, तो आपको डुअल चैनल वाला रैम अगर लेंगे तो वो एफिशिएंट ज्यादा होगा। तो यहाँ आपको देखने के बाद जैसे कि आपको DDR3 है, और आपको ये भी जानना होगा ये मदरबोर्ड के हिसाब से कि आपका मदरबोर्ड का मॉडल ये है और उस मदरबोर्ड में मैक्सिमम कंपेटेबल रैम और अपग्रेडेबल रैम कितना है। जैसे कि मेरा लैपटॉप में 8 GB है मैक्सिमम, मेरा पहले 2 GB था, वहां से मैंने अपग्रेड किया है 8 GB तक। तो उस हिसाब से ये मॉडल नंबर आपको बहुत जानकारी देगा। तो ये मॉडल नंबर देके आपको गूगल में सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि उसका मैक्सिमम अपग्रेडेबल रैम क्या है, या फिर आपका जो लैपटॉप है, लैपटॉप का जो ब्रांड है, आप सीधा गूगल में जाके टाइप कीजिए कि आपका लैपटॉप का मॉडल नंबर देके कि इसका मैक्सिमम अपग्रेडेबल रैम क्या है, आपको आंसर मिल जाएगा। तो वो अगर आपको दिख जाए तो उसके हिसाब से जो हम लोग को बाकी जो चीज देखना होगा, एक है इसका मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। तो वो आपको यहाँ पे जो प्री इंस्टॉल रैम रहता है, सपोज ये मेरा यहाँ पे 2 स्लॉट है, स्लॉट 1 स्लॉट 2, जहाँ पे मैं 2 रैम अलग से 4 GB का लगाया हूँ। लेकिन यहाँ पे अगर सिर्फ एक ही रैम आपका इंस्टॉल होता है तो आपको स्लॉट 2 में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दिखाएगा, सिर्फ स्लॉट 1 का इन्फॉर्मेशन दिखाएगा, या फिर स्लॉट 1 का इन्फॉर्मेशन नहीं दिखाएगा, सिर्फ स्लॉट 2 का दिखाएगा। तो वहां से आपको कुछ जानकारी लेना होगा, जैसे कि ये 12,800, ये बहुत जानकारी मतलब यूजफुल इंफॉर्मेशन है। और उसके हिसाब से 12,800 जो होता है इसका कंपेटेबल जो मेगा जो फ्रीक्वेंसी जो होता है वो है 1600 मेगाहर्ट्ज। मतलब दोनों रैम को मिला के मैक्सिमम 1600 मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी और बैंडविड्थ आपको मिलेगा। ये देखने के बाद जैसे कि DDR3 आपका मेगा फ्रीक्वेंसी, तीसरा जो हमें चाहिए इंफॉर्मेशन चाहिए वो है वोल्टेज, रैम का जो वोल्टेज है। यहाँ पे जैसे देखिए ये मेरा प्री इंस्टॉल रैम नहीं है, मैंने इसको अपग्रेड किया है। एक में हाइनिक्स का है और दूसरे पे मेरा कॉर्सएयर का है। लेकिन जब आपका इंस्टॉल होगा, जैसे कि मेरा इंस्टॉल पहले हाइनिक्स का था 2 GB, उसमें ये जो वोल्टेज आपको दिख रहा है, ये जो वोल्टेज वहां पे था वो है 1.5 वोल्ट का। तो अगर आपका लैपटॉप में से 1.5 वोल्ट DDR3 रैम दिखा रहा है तो आप कोई भी रैम ले सकते हैं। DDR3 नॉर्मल जो 1.5 वोल्ट वाला जो रैम होता है वो ले सकते हैं, या फिर 1.35 वोल्ट वाला DDR3 लो वोल्टेज, या फिर DDR3L जो रैम आता है वो आप ले सकते हैं। वो 1.5 वोल्ट के मदरबोर्ड पे कोई भी रैम कंपेटेबल होता है। लेकिन आपका इंस्टॉल जो रैम है वहां पे अगर 1.35 वोल्ट है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ लो वोल्टेज वाला DDR3 रैम ही लगाए, क्योंकि उसमें अगर 1.5 वोल्ट का रैम आप अगर लगाएंगे तो वो आपका मदरबोर्ड को डैमेज कर सकता है। तो ये एक चीज है। और इसी के साथ ये जो जानकारी आपको मिल जाएगा इसके हिसाब से आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। और मैं आशा रखता हूँ कि आपका जो डाउट है और कैसे आपको लैपटॉप का पुराना लैपटॉप का रैम आप यूज इंक्रीज कर सकते हैं, उसको बहुत और भी आगे दिन तक यूज कर सकते हैं, तो ऐसे आप कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल रहेगा। तो मैं आशा रखता हूँ आप ये वीडियो को सोशल मीडिया पे जरूर फैलाएं, शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो जिन लोगों को इस चीज के बारे में पता नहीं है, तो उन लोगों को पता चलेगा। मतलब हो सकता है कि आपके फैमिली मेंबर को ही किसी का जरूरत पड़ जाए, आपके दोस्तों को किसी का जरूरत पड़ जाए, जैसे कि मुझे पड़ा तो मुझे भी ढूंढना पड़ा। तो ये आप शेयर कीजिए, ये बहुत लोगों को काम आने वाला है। और अगर अभी तक आप देख रहे हो इस वीडियो को तो चैनल को सब्सक्राइब बिना करके मत जाना, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, लाइक कर दीजिए अगर वीडियो को पसंद आए, और कमेंट बॉक्स पे आपको
आपका जितना भी मतलब भाव है, आप जितना भी अपने मन के अंदर कुछ क्वेश्चंस है तो आप पूछ सकते हैं। मैं ज़रूर उसका जवाब दूँगा। मैं ज़रूर उसका जवाब दूँगा। और जैसे कि अभी सिचुएशन खराब है तो मैं आशा रखता हूँ आप सब सही सलामत रहे और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।